ये देखिए कुछ टैलेंटेड बच्चे हैं जो जानवरों की आवाज़ निकाल के आप लोग को सुनाएंगे। चलिए बताओ बेटा, कौन सा जानवर का आवाज़? मैं आपसे एक आवाज़ निकालने जा रहा हूँ। मैं एक भालू का आवाज़ निकालने जा रहा हूँ। भालू की आवाज़? अरे वाह। मैं जा रहा हूँ घोड़े की आवाज़ निकालने। घोड़े की आवाज़? मैं जा रहा हूँ सांप का आवाज़ निकालने। सांप की? मैं जा रहा हूँ कुत्ते की आवाज़ निकालने। बहुत मजबूत कुत्ता है। मैं जा रही बकरी का आवाज़ निकाले। मैं जा रही बिल्ली का आवाज़ निकाले। बिल्ली की दांत भी गायब हो गई है। बहुत अच्छे, वेरी गुड।